अगर हम एक बोल में 1.5 टेबलस्पून पिसी चीनी डालें, फिर इसमें डालें 1 टेबलस्पून मेल्टेड बटर और 1 टेबलस्पून दूध डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इसमें डालें 3.5 टेबलस्पून मैदा और इसमें डालें पिंच नमक और 1 पिंच बेकिंग सोडा डालकर इस मिक्सचर को हाथ से मिक्स कर लें। फिर इसमें 2 टेबलस्पून चोको चिप्स डालें और हाथ से इस मिक्सचर का एक डो बना लें। इसे हाथ से फ्लैट कर लें। इसे बटर पेपर पे रखें। एक कप से इसे रोल कर लें ताकि परफेक्ट राउंड शेप बन जाए। इस पर ऊपर से चोको चिप्स लगाएं और एक माइक्रोवेव सेफ प्लेट में रखें। माइक्रोवेव को 1 मिनट के टाइमर पर सेट करें और इस प्लेट को माइक्रोवेव में रखें और 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर दें। इसे निकालें और 5 मिनट ठंडा करें। आपकी बहुत ही टेस्टी चोको चिप कुकी खाने के लिए तैयार है। अगर आपको मेरी 1 मिनट वाली कुकी की रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें।